तो फ्रेंड कुमार इलेक्ट्रॉनिक में आपका स्वागत है। आज हम देख रहे हैं एम्पलीफायर जिसके अंदर आईसी की प्रॉब्लम हो रही है। ये बार बार भू भू कर रही है, क्लियर क्वालिटी में आवाज़ नहीं आ रही है दोस्तों। ये बढ़िया ट्रांसफार्मर लगा हुआ इसके अंदर और झनकार प्लेट भी है दोस्तों इसके अंदर। ये देखिए प्लेट का फ्रंट, और इसमें सीडी नाम की 4440 आईसी है दो। ये दोनों ही हम चेंज करेंगे और न्यू लगा के टेस्ट करेंगे वापस कि प्रॉब्लम सॉल्व हुई कि नहीं हुई। तो चलिए दोस्तों हम देखते हैं। तो फ्रेंड हमने बड़ी आसानी से इसको बड़े ही ध्यानपूर्वक से ये आईसी निकाल दी है। ये देखिए आईसी कौन सी है। ये अच्छे से फोकस करो दोस्तों। ये देखिए अच्छा फोकस नहीं हो पा रहा है दोस्तों। ये 4440 आईसी है जो कि इसमें बार बार प्रॉब्लम कर रही थी, तो हमने ये हटा दी है। अब न्यू आईसी लगाने वाले हैं इसके अंदर। इस वायरिंग को अच्छे से कर लेते हैं दोस्तों। ये देखिए, फिर हम इसमें न्यू आईसी लगा के टेस्टिंग करेंगे क्या प्रॉब्लम सॉल्व हुई कि नहीं हुई। तो चलिए दोस्तों हम न्यू आईसी लगा देते हैं। ये देखिए दोस्तों हम न्यू आईसी लगाने वाले हैं इसके अंदर। ये देखिए दोस्तों हमने न्यू आईसी ले लिए। देखिए ये 4440 FI CD की आईसी है। ये हम इसके अंदर लगाएंगे और कंप्लीट सेटअप करेंगे और चला के देखेंगे। तो दोस्तों बड़ी आसानी से धीरे धीरे हमने इसकी सोल्डरिंग करना शुरू कर दी है। अब आईसी को कनेक्ट कर देंगे। ये देखिए सोल्डरिंग कर दी हमने दोस्तों इसके अंदर। तो जल्दी से हम सोल्डरिंग करके टेस्ट करते हैं दोस्तों। ये देखिए दोस्तों हमने अच्छे से फिटिंग कर दी। अब वायरिंग कर लेते हैं। तो फ्रेंड हमने अच्छे से सोल्डरिंग कर ली। अब इसको साफ़ कर लेते हैं ताकि कोई वायरिंग लगा हुआ ना रहो। तो फिर फटाफट से चलते हैं हम और हीट सिंक लगा देते हैं इसकी। ये रही हीट सिंक, और फिर कनेक्ट करके देखते हैं क्या सॉल्यूशन हुआ कि नहीं हुआ हमारा। तो चलिए दोस्तों करते हैं सॉल्यूशन इसका। दोस्तों हमने हीट सिंक लगा के आईसी फिटिंग कर ली है। तो चलिए दोस्तों हमने जो आईसी लगाई थी ये वाली है, तो हम इसमें स्पीकर कनेक्ट करते हैं अभी और चला के देखते हैं क्या प्रॉब्लम सॉल्यूशन हुआ कि नहीं हुआ। तो चलिए दोस्तों कनेक्ट कर लेते हैं। तो चलिए दोस्तों ऑन करते हैं हम। तो पावर ऑन कर दिया हमने। ये देखिए हमने ये जो प्रॉब्लम हो रही थी भूं भूं की, ये प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो गया दोस्तों। और हमने एक आईसी चेंज कर दी, अब दूसरी वाली भी चेंज करेंगे और ये प्रॉब्लम का पूरा सॉल्यूशन करेंगे। अभी भी देख सकते हैं आप, मैं दूसरी आईसी में लगा के आपको टेस्ट करवाता हूँ कि आवाज़ कौन सी आ रही थी। पहली वाली जो आईसी पुरानी वाली थी, ये दोनों आईसी प्रॉब्लम हो गई थी दोस्तों। ये दोनों वाली आईसी प्रॉब्लम थी। तो चलिए हम दूसरी आईसी में कनेक्ट करके आपको बताते हैं कि ये क्या प्रॉब्लम आ रही थी टेप में। तो चलिए दोस्तों मैं लाइव डेमो भी दिखा रहा हूँ आपको साथ में। ये देखिए मैंने जब भी लाल और रेड वाली आईसी, ये जो मैंने चेंज नहीं की, उस आईसी में कनेक्ट करता हूँ तो ऐसी आवाज़ आती है। देखिए ऐसी आवाज़ आ रही थी, इसीलिए मेरे को आईसी चेंज करनी पड़ी। एक तो कर दी है मैंने और ये दूसरी वाली भी करेंगे हम दोस्तों अभी जल्दी ही। ये देखिए ये प्रॉब्लम आ रही थी, आवाज़ करती है भूं भूं की आवाज़ आ रही थी। और ये इसमें नहीं आ रही। देखिए दोस्तों मैं भी बताता हूँ आपको। ये फ्रेंड ये देखिए मैंने दूसरी आईसी में कनेक्ट करते ही जो चेंज की थी वो इसके तो फ्रेंड सॉल्यूशन हो गया है। तो हम दूसरी आईसी भी चेंज करके अब चलाएंगे टेप को।